बिल्कुल रिलैक्स। हाँ लंबा सांस लेंगे, लंबा सांस, ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट, अगेन रिलैक्स, ब्रीथ आउट, रिलैक्स छोड़िए। जी सर। बिल्कुल रिलैक्स। हाँ जी। एक डीप ब्रीथ लेंगे, ब्रीथ आउट करेंगे, जी सर। एक लंबा सांस लेंगे, ब्रीथ आउट करेंगे, रिलैक्स छोड़ेंगे, हाँ ब्रीथ इन करेंगे, ब्रीथ आउट, बिल्कुल रिलैक्स छोड़िए। जी सर। हाँ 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 जी ये सर, जी सर, जी सर। हाँ ये भी, हाँ ये भी, थोड़ा सा। ये हाँ ये ये सर। ओ हाँ बिल्कुल रिलैक्स छोड़ेंगे। जी सर। एक लंबा सांस लेंगे, ब्रीथ आउट करेंगे, साइड टर्न करेंगे, फिर से एक लंबा सांस लेंगे, ब्रीथ आउट, रिलैक्स, एक लंबा सांस लेंगे सर, डीप ब्रीथ करेंगे, ब्रीथ आउट, एक लंबा सांस लेंगे, फिर से ब्रीथ आउट, फिर से ब्रीथ इन करिए, ब्रीथ आउट, बिल्कुल रिलैक्स, ब्रीथ इन करेंगे, फिर से ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन करेंगे, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन करिए, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन करेंगे, ये अब स्लाइटली अप है, ये वाला SIS, और ये आपका नीचे। बिल्कुल रिलैक्स छोड़ेंगे। जी सर। ठीक है। हाँ Now you can see, zoom it, इसको दिखाइए, देखिए बिल्कुल बराबर हो चुका है पैर। एक लंबा सांस लेंगे, ब्रीथ आउट, बिल्कुल रिलैक्स, जी सर। बिल्कुल रिलैक्स होने से टाइट है अभी, थोड़ा सा पीछे होइए, बिल्कुल रिलैक्स। ठीक है जी सर। बिल्कुल रिलैक्स छोड़ेंगे सर। जी सर। ठीक, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ेंगे। हाँ रिलैक्स। नहीं रिलैक्स नहीं, आप होल्ड अप करिए,
आप होल्ड मत करिए, छोड़ दीजिए बिल्कुल। रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ेंगे। जी सर। बिल्कुल रिलैक्स, रिलैक्स छोड़िए। कोई प्रॉब्लम नहीं? वो खाली बेली टाइप। अच्छा बस ठीक है, और कोई प्रॉब्लम नहीं। बिल्कुल रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स, रिलैक्स छोड़ेंगे। जी हाँ, दिखाएंगे। रिलैक्स छोड़ेंगे, बिल्कुल रिलैक्स, रिलैक्स छोड़ेंगे। रिलैक्स, रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स। ऐसे बैठ करिए, बस एक पीछे से पकड़ लीजिए जरा, बिल्कुल रिलैक्स छोड़िए। यहाँ शोल्डर कर लीजिए, रिलैक्स छोड़िए, बस ऐसे करिए। अच्छा, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब यहाँ क्रॉस करिए, सेम हैंड को क्रॉस करिए, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ेंगे। जी सर। जी सर। इस साइड क्रॉस करेंगे, बिल्कुल रिलैक्स, डीप ब्रीथ करेंगे, ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ेंगे, ब्रीथ इन करेंगे, जी सर। ब्रीथ आउट करेंगे, जी सर। रिलैक्स करेंगे अगेन। इसमें कहीं पेन तो नहीं आ रहा? नहीं सर। टर्न करके देखिए, रोटेट करके ऐसे टर्न, साइड टर्न करके। इसमें कोई पेन? इस साइड नहीं? इस साइड टर्न करेंगे, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ेंगे। कोई प्रॉब्लम? नहीं सर। बिल्कुल रिलैक्स छोड़ेंगे, रिलैक्स छोड़ेंगे। जी सर। थोड़ा स्लाइट आगे आइए, हल्का थोड़ा सा पैर में गैप करिए, पैरों में गैप करिए थोड़ा, मेरे हाथ के ऊपर रखिए, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ना है, ठीक है? जी, ढीला छोड़ दीजिए। हाँ सर। एक लंबा सांस लीजिए और अपनी बॉडी मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, रिलैक्स छोड़िए फिर से, जी सर। रिलैक्स, ऐसे रखेंगे बस, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ेंगे, जी सर। बिल्कुल रिलैक्स छोड़िए और थोड़ा सा रिलैक्स करिए हैंड को, हाँ बस। यही है ना राइट? हाँ? यही बना सर, करेक्ट। ये इधर ऊपर? ना ऊपर। ऊपर नहीं, हाँ, यही है। ये बिल्कुल रिलैक्स होना। जी सर। स्ट्रेट कर, बिल्कुल रिलैक्स हो सर, रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। सो हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर रजनीश कुमार। सर आज हमारे पास आए हैं, सीआरपीएफ में है ये, तो इन्होंने आज कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट लिया है।
तो सर आपको आज कैसा लग रहा है ट्रीटमेंट लेके? मैं काफ़ी इम्प्रूव हुआ है, काफ़ी इम्प्रूवमेंट लग रहा है? मुझे ठीक महसूस हो रहा है अच्छा, कि वेरी मैं ये हूँ वेल केयर। गुड, वेरी गुड। और आगे जिस प्रकार के आप बोले 2-4 जो एक्सरसाइज की, इसको आगे भी हाँ। जारी रखना है, बिल्कुल, तो वो- उसको मैं फॉलो करूँगा वो सर। आगे रखेंगे, कंटिन्यू करेंगे जी और आपको 2-4 बार मिल लेंगे जी तो ये सारी प्रॉब्लम आपकी रिजॉल्व हो जाएगी। बिल्कुल सर। ठीक है, धन्यवाद सर। थैंक यू सर। थैंक यू सर।